हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू योर ऑनलाइन ट्यूटोरियल मेडिकल एजुकेशन हब। सो फ्रेंड्स, आज मैं बात करने वाला हूँ प्रीटोन एक्सपेक्टोरेंट सिरप के बारे में, जो कि ग्लैक्सोस्मिथक्लाइन फार्मास्यूटिकल कंपनी ने मैन्युफैक्चर करा है। और जो इसमें साल्ट है, यानी जो इसकी कंपोजिशन है प्रीटोन एक्सपेक्टोरेंट की, वो है क्लोरफेनिरामिन मेलिएट 2.5 mg में, अमोनियम क्लोराइड 125 mg में, प्लस सोडियम साइट्रेट 55 mg में। फ्रेंड्स, जो इसका प्राइमरी यूज़ है वो कफ में है, यानी जो ये सिरप है, ये ओरल सस्पेंशन है, ये जो दवाई है वो खांसी के लिए है। अगर आपको किसी भी तरह की खांसी है, फ्लेम है या ड्राई कफ है, यानी बलगम वाली खांसी है, ब्लैक कफ है, तो आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। और जो इसका प्राइमरी यूज़ है वो सिर्फ कफ में ही है, यानी ये कफ में ही इस्तेमाल होता है। अगर मैं अनसेफ़ की बात करूँ तो ये प्रेगनेंसी में और अल्कोहल में अनसेफ़ है, यानी आप इसको गर्भ अवस्था में ना लें। तो फ्रेंड्स, ये 77 रुपये की ये एक सिरप है, यानी बोतल है, और 100 ml में है एक बोतल, आप देख सकते हैं। सो फ्रेंड्स, आइए बात करते हैं इसके यूज़ को, कैसे इस्तेमाल करना है और कैसे ली जाती है, डोसेज क्या है, प्रिकॉशंस क्या है। फ्रेंड्स, अगर मैं बात करूँ इसके यूजेस की, तो मैंने आपको बता दिया कि ये कफ़ के ट्रीटमेंट में इस्तेमाल होती है। अगर आपको किसी भी प्रकार की खांसी है तो आप इसको ले सकते हैं। अगर आपको देखना है कि कितनी मात्रा में इसको लेनी चाहिए, तो मैं आपको दिखा दूँ कि ये पूरी डोज इन्होंने दे रखी है कि कितनी अकॉर्डिंग टू एज कितना इसको लेना है और कितनी क्वांटिटी में इसको लेना है। ओके फ्रेंड्स, और जो इसका कलर है वो सनसेट येलो FCF कलर है, यानी इस सनसेट येलो FCF में इसका कलर आपको दिखेगा जब आप इसको लेंगे, जब आप इसका इस्तेमाल करेंगे। तो फ्रेंड्स, इस प्रीटोन एक्सपेक्टोरेंट का इस्तेमाल कैसा करना है मैं आपको बताता हूँ। फ्रेंड्स, जैसे मैं आपको पहले भी बताया कि सबसे पहले अगर आप किसी भी मेडिसिन को लेते हैं या किसी भी सिरप को लेते हैं, तो सबसे पहले आप उसकी डोज देखें कि डोज कितनी लेनी है अकॉर्डिंग टू योर कंडीशंस। आपकी कंडीशंस कैसी है, सीवियर है या मॉडरेट है या मिल्ड है, तो आप अपने कंडीशंस के अकॉर्डिंग डोज बनाएं, या अपने लोकेलिटी के डॉक्टर से, अपने एरिया के डॉक्टर से एक बार एडवाइस ले लें, कंसल्ट कर लें कि कितनी डोज हमें लेनी है और कितनी ड्यूरेशन में हमको लेनी है। सो फ्रेंड्स, पहली बात तो ये थी। और फिर है कि लेबल्स, इसके लेबल्स चेक कर लें। ये सभी लेबल्स हैं, यानी डोसेज, इसकी प्रिकॉशंस, इसका कलर और इसके साल्ट, इसकी कंपोजिशन, इसका स्टोरेज और इसका प्राइस, मैन्युफैक्चर डेट, एक्सपायरी डेट, और इसको बच्चों से दूर रखें। ये सभी इसका जो आप देख रहे हैं, इस पूरे फ्रंट व्यू जो आपको दिख रहा है येलो पे, ये पूरे इसके एक लेबल है, डायरेक्शंस हैं, जो कि हमें पढ़नी चाहिए ताकि हम अवेयर हों। मेजरिंग कप से लें, मेजरिंग स्पून से लें, बाय माउथ लें, क्योंकि ये ओरली सस्पेंशन। इस्तेमाल करने से पहले इसको शेक ज़रूर करें, यानी हिला के थोड़ा सा जब इसको लें, और खाने के बाद इसको ले सकते हैं। अगर आपका एक फ़िक्स टाइम है तो काफ़ी बेटर होगा। अगर आप इसको फ़िक्स टाइम पे लें तो आपको ज़्यादा फ़ायदा होगा। और खाली पेट इस दवाई को ना लें प्लीज़। ओके फ्रेंड्स, खाने के साथ लें बट खाली पेट इसको ना लें, यानी जब आपका स्टोमक अपसेट हो तब इसको ना लें। और इसकी डोसेज आप देख सकते हैं, जो भी आपकी एज है, यहाँ पे आपकी एज के अकॉर्डिंग यहाँ पे बता रखा है कि कितना आपको लेना है। तो मैं बेसिकली बात करूँ तो कफ सप्रेसेंट है। और हाँ, मैं आपको एक चीज़ दिखा दूँ, जो इस बार बार नाम इसका यूज़ हो रहा है, प्रीटोन एक्सपेक्टोरेंट। प्रीटोन एक्सपेक्टोरेंट यानी एक्सपेक्टोरेंट जो है, ये एक एजेंट है जो कि एंटी ट्यूसिव एजेंट है। इसका काम कफ को सप्रेस करना है, और इसीलिए इसको कफ सप्रेसेंट भी कहा जाता है। ओके फ्रेंड्स, तो ये काम कैसे करता है, तो मैं आपको बता दूं कि ये 3 दवाइयों का मिश्रण है। इन तीनों का काम खांसी को रोकना है, खांसी से आराम पहुंचाना है, यानी खांसी को ख़त्म करना है। क्लोरफेनिरामिन जो है वो एंटी एलर्जिक है, जो कि एलर्जी में आराम, एलर्जी के लिए है, एलर्जी को ख़त्म करती है, जैसे रनी नोज़, वाटरी आइज़ और स्नीजिंग, ज़ुकाम हुआ। अमोनियम क्लोराइड एक एक्सपेक्टोरेंट है,
जो कि स्टिगनेस को ख़त्म करता है, जो कि म्यूकस और फ्लेम की स्टिगनेस होती है। क्या होता है कि खांसी में जो बलगम होता है वो चिपक जाता है हमारे ओरल कैविटी में, यानी मुंह के अंदर वो चिपक जाता है हमारे रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट में। तो उसकी स्टिगनेस ख़त्म करता है ताकि वो आराम से निकल सके और आराम से वो एयरवे से बाहर निकल जाए। ओके फ्रेंड्स, और खांसी को यही ख़त्म करता है। और जो सोडियम साइट्रेट है वो म्यूकोलाइटिक है, जो कि म्यूज़न को पतला करता है और लूज़ करता है, ताकि आसानी से जितना भी फ्लेम है, बलगम है, वो आसानी से बाहर आ जाए और जो भी खांसी है वो आपकी ख़त्म हो जाए। ओके फ्रेंड्स, सो फ्रेंड्स यही था। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी तो सब्सक्राइब ज़रूर करें, लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें। थैंक यू फ्रेंड्स, थैंक यू।